Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear viewers. Hope this video will find you in best of your health. Dear viewers, today's video is about vocabulary related to nature. Let's start the video. Now, the first word is चरागाह, सब्ज़ाज़ार. चरागाह जिसको सब्ज़ाज़ार भी कहा जाता है, इसके लिए इंग्लिश वर्ड है मीडो. मीडो. पहाड़, माउंटेन, माउंटेन. गड्ढा, क्रेटर, क्रेटर. चश्मा, स्प्रिंग, स्प्रिंग. सुरंग, टनल, टनल. दलदल, स्वैम्प, स्वैम्प. पहाड़ी, हिल, हिल. भंवर या गर्दाब, वर्लपूल, वर्लपूल. इसमें आर जो है वो साइलेंट होगा. वर्लपूल. रेत का टीला, सैंड ड्यून, सैंड ड्यून. छोटी नदी, रिवलेट, रिवलेट. नदी, स्ट्रीम, स्ट्रीम. कुर्राए अर्ज, ग्लोब, ग्लोब. साहिल, कोस्ट, कोस्ट. शहर, सिटी, सिटी. जंगल, फॉरेस्ट, फॉरेस्ट. आबशार, वाटरफॉल, वाटरफॉल. बर्फ का पहाड़, ग्लेशियर, ग्लेशियर. वादी, वैली, वैली. गार, केव, केव. चट्टान, क्लिफ, क्लिफ. जजीरा, आइलैंड, आइलैंड. इसमें एस साइलेंट होगा, इसकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होगी आइलैंड. आतिशफिशा पहाड़, वॉल्केनो, वॉल्केनो. सहरा, डेजर्ट, डेजर्ट. झील, लेक, लेक. किनारा, बीच, बीच. तालाब, पॉन्ड, पॉन्ड. खेत, फील्ड, फील्ड. डैम, डैम, डैम. पुल, ब्रिज, ब्रिज. रास्ता, पाथ, पाथ. दरिया, रिवर, रिवर. सड़क, रोड, रोड. समंदर, ओशन, ओशन. Dear viewers, hope so this video will be quite informative for you. If you are new on my channel, kindly like and subscribe it. With all this, take care. Allah Hafiz.